दोस्तों आज के वीडियो में हम मिल्टन का एक 1.5 लीटर का इलेक्ट्रिक केटल का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और जानेंगे क्या इसका पावर कंजप्शन है, क्या इसका फीचर है, क्या इसकी वारंटी है और क्या इसका प्राइस है। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि ये अंदर से कैसा दिखता है, हाइजीनिक है या नहीं है। दोस्तों बर्तनों के मामले में मिल्टन एक बड़ा नाम है। इसके और भी सारे प्रोडक्ट्स आते हैं जैसे बोतल वगैरह या थर्मस वगैरह। मिल्टन दावा करता है कि 50 ईयर से वो अपनी सर्विस दे रहा है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि मिल्टन के इस इलेक्ट्रिक केटल में क्या खूबियां हैं, क्या इसके फीचर्स हैं। तो मिल्टन के बॉक्स पे ही जैसे लिखा हुआ है कि इसकी कैपेसिटी 1.5 लीटर की है और ये जो पावर कंजप्शन करता है वो है 1500 वॉट की। इस इलेक्ट्रिक केटल का जो मॉडल नंबर है वो है मिल्टन यूरोलाइन। अगर आपको ऑनलाइन परचेज करना है यानी कि अमेजन से ख़रीदना होगा तो इसको अगर आप अमेजन पे मिल्टन यूरोलाइन सर्च करेंगे तो आसानी से ये मिल जाएगा। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, अगर आपको ख़रीदना होगा तो वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं। यहाँ पे नीचे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्टा इलेक्ट्रिक केटल, यानी कि ये पानी को बहुत जल्दी ही गर्म कर देता है। इसमें आप पानी के अलावा चाय कॉफ़ी वगैरह भी आसानी से बना सकते हैं। वारंटी की बात करें तो इस पर लिखा हुआ है कि 1 ईयर की ये वारंटी देता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आइए दोस्तों अब इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, इसका बॉक्स खोलते हैं, देखते हैं इसके अंदर कैसा मॉडल निकल के आ रहा है। तो दोस्तों मैंने बॉक्स को ओपन कर दिया है। उसके अंदर से निकला है एक इलेक्ट्रिक केटल जिसका कैपेसिटी है 1.5 लीटर की और एक पावर कॉर्ड जो कि 360 डिग्री कनेक्टर के साथ आता है और साथ में एक मेन्यू बुक मिला है जिसको पढ़ के आप इसको कैसे ऑपरेट करना है आसानी से समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा वो इलेक्ट्रिक केटल, इसके बारे में मैं बात कर रहा था। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का स्विच दे रखा है जो कि बहुत ईजिली ऑपरेट होता है। यहाँ पे जो दे रखा है कि जो लीड है उसको यहाँ पे बटन दे रखा है, जैसे ही इसको हम दबाएंगे ये ओपन हो जाता है। देखिए बड़ी आसानी से ओपन हो गया। फिर इसको ऐसे या तो जोर से प्रेस कर देंगे या फिर दबा के ऐसे प्रेस कर देंगे तो ये बंद भी हो जाएगा। यहाँ पे देखा जाए तो मिल्टन ब्रांड लिखा हुआ है और यहाँ पे जो है वो इंडिकेटर दिया हुआ है कि पावर ऑन ऑफ होता है या फिर हीटिंग होती है तो ये जलेगा। नीचे की तरफ ये डिटैचेबल पावर बेस को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है। आगे की तरफ स्टेनलेस स्टील का ही यहाँ पे स्पाउट दिया हुआ है देखिए, और इसमें स्ट्रेनर भी बना हुआ है। अगर इसमें कोई ऐसा चीज़ हो जो फंसने वाला हो तो अगर आप इसे गिराएंगे तो वो अंदर ही रह जाएगा और बाहर छन के पानी आ जाएगा। ये जो पावर बेस है उसमें जो कॉर्ड दिया हुआ है वो 3 पिन प्लग के साथ आता है और इसका लंबाई 1 मीटर के अराउंड है। अब लास्ट सेगमेंट इसके प्राइस की बात करें तो देखिए यहाँ पे MRP लिखा हुआ है 1310 रुपीज़, लेकिन मार्केट में आपको ये 800 के अराउंड में मिल जाएगा। तो दोस्तों मिल्टन का ये इलेक्ट्रिक केटल काफ़ी प्रीमियम दिखता है। देखिए कैसे चमक रहा है। स्टेनलेस स्टील का पूरा यहाँ पे भी लाइनिंग दे रखा है। अंदर की तरफ भी पूरी तरीके से इसकी बॉडी हाइजीनिक है। देखिए इसमें जो हीटिंग एलिमेंट है वो भी पूरा अंदर से स्टेनलेस स्टील का दिया हुआ है। तो दोस्तों मिल्टन की तरफ से ये एक अच्छा इलेक्ट्रिक केटल है। अगर आपको खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दे दिया है, आप वहाँ से इसे ईजिली खरीद पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए अलविदा, थैंक यू।